Good morning students, how are you? I hope you all are fine. Today we are going to continue with chapter 2, human body. In this chapter, today we are going to start with air pollution. Here, causes of air pollution, harmful effect of air pollution, reducing air pollution means, हमें सबसे पहले air pollution क्या होता है वो समझना है, फिर उसके causes, उसके reasons क्या है वो देखते हैं, then harmful effect, उनके क्या क्या harmful effect होते हैं, and last one is reducing air pollution. Air pollution को हम reduce कैसे कर सकते हैं? First, let us discuss about air pollution. Pollution is the addition of harmful substances into our environment. Pollution means क्या होता है? जब भी harmful substances environment में added हो जाते हैं, तो क्या होता है? Pollution होता है, और उससे क्या होता है? Making it dirty and unsafe for plants, animals and human beings. अब ये pollution हो गया, harmful substances add हो गए environment में, उससे क्या होगा कि environment क्या हो जाएगा? Dirty हो जाएगा, और वो क्या करेगा? Unsafe हो जाएगा, किसके लिए? Plants के लिए, animals के लिए and human being के लिए. The harmful substances that get added to the environment are called pollutants. अब pollutants किसको बोलते हैं? जो harmful substances जो add हो रहे हैं उसको क्या बोलते हैं? Pollutants बोलते हैं. When these harmful and undesirable substances are added to the air as a result of different human activities, it is called air pollution. जब air में environment में harmful और undesirable substances जो add हो जाते हैं, किसके through add होते हैं? ये human activity के through. जो भी हम human being जो काम करते हैं, जो activity करते हैं, उसके through क्या होते हैं? Undesirable means जो unwanted, बिना जरूरत के जो harmful chemicals होते हैं या substances होते हैं, और air pollution causes करते हैं, उससे क्या हो जाता है? Air pollution हो जाता है. Now causes of air pollution. There are different causes are there, but we are going to discuss some of these causes of air pollution. First one is smoke as well as harmful gases containing particles of dust and heavy metals released by industries and factories. अब ये जो factories, industries होती है वो क्या करती है? Smoke release करती है. Smoke में क्या होता है? Dust होती है, और dust के साथ साथ heavy metals के particles भी होते हैं, जो क्या करता है? Air में mix हो जाते हैं. Second one, harmful gases and chemicals released from vehicles. आपने देखा होगा city buses हैं, cars हैं, auto rickshaws हैं, उनमें से धुआं निकलता है, और जो धुआं निकलता है उसमें क्या होता है? Gases and chemicals, और वो क्या होते हैं? Harmful होते हैं हमारे लिए, और वो क्या करते हैं? Air pollution cause करते हैं. Smoke released due to burning of solid waste such as garbage, rubber tires, crackers and wood. अब जो solid waste होती है उसको हम जलाते हैं, उससे क्या होता है? Smoke released होता है, और उससे air pollution होता है. हम solid waste में क्या-क्या include करते हैं? Garbage means कचरा, rubber tires, crackers, पटाखे जलाते हैं ना दिवाली पे, तो क्या होता है environment में? धुआं-धुआं, smoke, pollution ज्यादा हो जाता है. And wood, लकड़ी जलाने से भी smoke निकलता है. Now second one is harmful effects of air pollution. Harmful effect. अब ये air pollution हो गया, उसके causes भी हो गए. अब air pollution के effects भी आएंगे. क्या-क्या harmful effect होते हैं? वो हम जानते हैं. Air pollution has several harmful effect on living as well as non-living things. जो air pollution की जो effect होते हैं, वो living thing पे भी होते हैं और non-living thing पे भी होते हैं. First one is it can lead to respiratory
रेस्पिरेटरी डिजीज सच एज अस्थमा एंड लंग्स, जो हार्मफुल गैस, जो हार्मफुल एयर हम इनहेल करते हैं, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से होते हुए जाती है, उनसे क्या होते हैं, रेस्पिरेटरी डिजीज हो जाती है। कौन सी होती है? फर्स्ट वन इज अस्थमा एंड सेकेंड वन इज लंग कैंसर। इट कैन कॉजेस ब्रीथिंग प्रॉब्लम, कफिंग, डिजीनेस, वॉटरिंग ऑफ आईज एंड इरिटेशन इन थ्रोट एंड नोज। अब हम पॉल्यूटेड एयर अगर इनहेल करेंगे तो उससे क्या होगा, हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। सबसे पहले क्या होता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, हमें सांस लेने में दिक्कत आती है। फिर कफिंग होती है, कफिंग मीन्स खांसी आती है। डिजीनेस, डिजीनेस मीन्स चक्कर आना। वॉटरिंग ऑफ आईज, जब पॉल्यूटेड एयर ज्यादा होती है, धुआं हमारे आसपास ज्यादा होता है तो हमारे आंखों में से क्या आते हैं, पानी आते ना। एंड इरिटेशन इन थ्रोट एंड नोज, और हमारे थ्रोट और नोज में, गले में और नोज में क्या होता है, इरिटेशन होती है, खुजली होती है, जलन होती है। नेक्स्ट वन, इट कैन हार्म प्लांट्स, क्रॉप्स एंड इवन मॉन्यूमेंट एंड बिल्डिंग्स। ये किस किस को हार्म कर सकते हैं एयर पॉल्यूशन? यस, प्लांट्स को, क्रॉप्स को और मॉन्यूमेंट्स, इवन बिल्डिंग्स। अभी आपने देखा होगा आगरा में ताजमहल है, ताजमहल का कलर कौन सा था जब शाहजहां ने उसको बनाया था? यस ऑफ कोर्स, ब्राइट व्हाइट कलर था उसका, एकदम सफेद मार्बल था। बट अब एयर पॉल्यूशन की वजह से वो कैसा हो गया, कलर पेल येलो हो गया है। और ये क्या है, मॉन्यूमेंट है, एक बिल्डिंग है, पत्थर की बनी हुई है, इसलिए ये क्या है, बिल्डिंग है। और ये हिस्टोरिकल बिल्डिंग है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मॉन्यूमेंट बोलते हैं। एक्सेसिव एयर पॉल्यूशन कैन कॉज चेंजेस इन द क्लाइमेटिक कंडीशन थ्रू आउट द वर्ल्ड। ये क्या होता है, जब एयर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो जाता है, एक्सेसिव हो जाता है, तो ये जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती है वो क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। आपने देखा होगा कई बार कि गर्मी बहुत लंबी चलती है, कभी ठंड बहुत ज्यादा हो जाती है, कभी अनवांटेड रेनिंग होने लग जाती है, सर्दी में भी रेनिंग होती है, गर्मी में भी रेनिंग होने लग जाती है, मौसम टाइम पे नहीं आता। तो ये किसकी वजह से होता है, एक्सेसिव एयर पॉल्यूशन। नाउ नेक्स्ट वन इज रिड्यूसिंग एयर पॉल्यूशन। अब एयर पॉल्यूशन का एक्सेस भी हो गया है, कॉजेस भी हमें पता चल गए, इफेक्ट्स भी पता चल गए, तो हमें क्या करना है, इसको कंट्रोल करना है, इसको रिड्यूस करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एयर पॉल्यूशन कैन बी रिड्यूस इन द फॉलोइंग वेज। देर आर सेवरल वेज वी कैन रिड्यूस एयर पॉल्यूशन। द फर्स्ट इज प्लांट मोर ट्रीज, ऑल्सो टेक केयर ऑफ द प्लांट्स एंड ट्रीज ऑलरेडी प्रेजेंट इन योर नेबरहुड। हमें क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा प्लांट लगाने हैं, पेड़ पौधे लगाने हैं, और जो हमारे आसपास में ऑलरेडी उगे हुए पेड़ पौधे हैं उनको भी क्या करना है, टेक केयर करना है, उनकी देखभाल करनी है, उनको मुरझाने नहीं देना है और उनको पानी देना है टाइम टू टाइम। नेक्स्ट इज अवॉइड बर्निंग एनी वेस्ट प्रोडक्ट, ऑलवेज डिस्पोज गार्बेज इन अ रिस्पॉन्सिबल मैनर। हमें क्या करना है कि जो भी वेस्ट होता है उसको जलाना नहीं है, उसको क्या करना है, गार्बेज को रिस्पॉन्सिबल प्लेस पे रिलीज करना है हमें, उसको रिस्पॉन्सिबल मैनर में। जैसे हमारे घर में गार्बेज होता है, कचरा होता है, तो हम कहाँ डालते हैं, हम रोड पे डालते हैं या जलाते हैं? नहीं, हम क्या करते हैं, जब कचरे वाली गाड़ी आती है तो हम उसको हैंड ओवर कर देते हैं, उसको दे देते हैं, फिर वो एक पर्टिकुलर प्लेस पे ले जाते हैं उस कचरे को, गार्बेज को क्या करते हैं, डिस्पोज कर देते हैं। यूज बाइसिकल और पब्लिक ट्रांसपोर्ट एज मच एज पॉसिबल, ऑल्सो यूज नॉन पॉल्यूटिंग फ्यूल्स इन योर व्हीकल एंड गेट देम चेक रेगुलरली। हमें क्या करना चाहिए, हम अगर सब लोग अपनी अपनी कार से, अपने अपने ऑटोमोबाइल से अगर लेके निकलेंगे तो क्या होगा, रोड पे बहुत सारे व्हीकल्स होंगे, बहुत सारे धुआं हो जाएंगे, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें मोर एंड मोर क्या करना चाहिए, बाइसिकल का यूज करना चाहिए, जिससे पॉल्यूशन में क्या हो, रिडक्शन हो। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करना चाहिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट मीन्स बस वगैरह को यूज करना चाहिए, शेयरिंग ऑटोज यूज करने चाहिए। अगर हम पर्सनली अगर एक एक ऑटो लेके जाएंगे तो ज्यादा पॉल्यूशन होगा, शेयरिंग में क्या होगा कि एक ही जगह पे जाने वाले बहुत सारे लोग
साथ में होंगे और उससे क्या होगा, नंबर ऑफ व्हीकल्स यूज कम होंगे और पॉल्यूशन में भी क्या होगा, रिडक्शन होगा। योर चैप्टर इज ओवर, लेट्स रीमेमोराइज एयर पॉल्यूशन। एयर पॉल्यूशन क्या होता है वो आपको पता है कि जब एयर में अनवांटेड और हार्मफुल सब्सटेंस ऐड हो जाते हैं तो क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है। उसके हमने कॉजेस भी रीड किए हैं, हार्मफुल इफेक्ट्स भी रीड किए हैं और उनके रिड्यूसिंग एयर पॉल्यूशन हमने उनके मेथड भी फॉलो करने हैं कि एयर पॉल्यूशन को कम से कम हो और हम उसको क्या कर सके, कंट्रोल कर सके, उसको रिड्यूस कर सके। तो नेक्स्ट वीडियो में बेटा मैं आपको न्यू वर्ड्स, हार्ड वर्ड्स आपके एंड क्वेश्चन आंसर्स वगैरह आपको मिल जाएंगे जो आपको अपनी कॉपी में लिखना है। इस चैप्टर को अच्छे से रीड करना है, अगर आपको कोई डाउट हो तो यू कैन कॉल, ओके। इसको अच्छे से रीड करो, समझो और इनके मीनिंग्स को समझो कि हमें एयर पॉल्यूशन को क्या करना है, कंट्रोल करना है। हमारे एनवायरनमेंट में जो भी प्लांट्स हैं उनको क्या करना है, वाटर करना है, ओके। और न्यू प्लांट